नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अर्जुन साधुखा और आपको मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल में मैं विभिन्न रोगों के बारे में बताऊंगा और उसके होम्योपैथिक ट्रीटमेंट के बारे में बताऊंगा। लेकिन दोस्तों, एक बात मैं बता देना चाहता हूं, क्योंकि मैं एक बंगाली डॉक्टर हूं, मेरी मातृभाषा बंगाली है, हिंदी नहीं है, इसलिए बातों में अगर कोई गलती हो तो क्षमा कर देना। मैं इस चैनल में इसलिए हिंदी में बता रहा हूं क्योंकि इस चैनल में जो भी रोग के बारे में और उसके ट्रीटमेंट के बारे में मैं बताऊं, वो सारे भारतवासी उसको सुने और उसके ज्यादा से ज्यादा लाभ उठा सके। अगर मैं सिर्फ बंगाली में बताऊंगा तो मेरे सिर्फ वेस्ट बंगाल और बांग्लादेश के लोग इसका लाभ उठा सकेगा, लेकिन अगर मैं मेरे राष्ट्रीय भाषा हिंदी में बताऊं तो ज्यादा से ज्यादा लोग इस ट्रीटमेंट का हिस्सा हो सकता है और बहुत सारे बीमारी से राहत पा सकता है। तो आइए शुरू करते हैं। आज का जो टॉपिक है, जिस बीमारी के बारे में आज मैं कहूंगा, वो इस सर्दी के महीने में बहुत ज्यादा लोग सफर करते हैं। वो है सर्दी खांसी। तो पहले तो मैं इस बीमारी के लक्षण बताऊंगा, उसके बाद इससे कैसे बचा जाए, इसको रोके कैसे, उसके बारे में बताऊंगा, और उसके बाद इसका होम्योपैथिक ट्रीटमेंट के बारे में मैं बताऊंगा। तो आइए सर्दी खांसी के लक्षण क्या होता है वो बताते हैं। सर्दी के जो लक्षण होता है वो 3 स्तर में विभाजित होता है। पहले स्तर में बहुत नाक बहता है, आंखों से पानी आता है और बहुत सारा छींके आता है। और दूसरी स्तर में सर्दी थोड़ा घना हो जाता है, सर दर्द करने लगता है और सर भारी भारी सा महसूस होता है। और सर्दी के तृतीय स्तर में लंग कंजेशन हो जाता है, सीने से घर घर साए साए आवाज आता है, खांसी बहुत ज्यादा होता है, लेकिन खांसने के बाद भी म्यूकस बहुत कम ही निकलता है। अब कहते हैं ये सारे परेशानियों से बचने की उपाय। तो पहले तो सर्दी का महीना है, इसलिए ज्यादा से ज्यादा गर्म कपड़ा पहनिए, शॉल, स्वेटर, जैकेट, चादर, और बच्चों के लिए मानकी कैप पहनाइए। और दूसरी बात यह है कि खाने से पहले हाथ को अच्छे से धो लीजिए, क्योंकि हाथों से बहुत सारे वायरस, बैक्टीरिया लोगों को बीमार कर सकता है। और तीसरी बात, जो लोग ठंडे में, सर्दी खांसी में बहुत ज्यादा सफर करते हैं, उन लोगों का एक अभ्यास है कि बोतल में ठंडा पानी और गर्म पानी मिलाकर पीने का। तो ये प्रोसीड्योर अच्छा नहीं है, इससे कहीं ज्यादा अच्छा प्रोसीड्योर है। इससे आपको ठंड भी नहीं लगेगा और ठंडा पानी भी नहीं पीना पड़ेगा। वो ये है कि बोतल ले लीजिए, पूरा भर्ती करिए, भर्ती करके पानी से पूरा भर्ती करिए, और उसके बाद उसको आपके घर के जिस हिस्से पर धूप ज्यादा पड़ता है वहां पे रख दीजिए। और पूरे दिन बीत जाने के बाद जब सूर्यास्त होता है, तब आप उस बोतल को लेकर आपके घर में जो लेप काथा होता है उसके अंदर उसको घुसा दीजिए, और बाद में जाकर रात में उसको निकलकर पीजिए। तो इससे 2 चीज आपको सुविधा होगा, एक तो ठंडा पानी नहीं पीना पड़ेगा, और दूसरी बात, गर्म पानी और ठंडा पानी मिलाकर पीने से जो सर्दी क्रूप हो जाता है उससे आप बच सकेंगे। अब आते हैं सर्दी खांसी के इस बीमारी का होम्योपैथिक ट्रीटमेंट में। तो सर्दी का जो पहला स्तर है, जब नाक बहुत बहता है, आंखों से पानी आता है और
छींके बहुत आता है, तब बहुत सारा मेडिसिन यूज करने की कोई जरूरत नहीं है। एक ही मेडिसिन यूज करके आप इससे राहत पा सकते हैं, वो है आर्सेनिकम एल्बम 6। दुकान में जाकर आप ये लिक्विड में भी ले सकते हैं, गोली में भी ले सकते हैं। लिक्विड में अगर ले तो आधे कप पानी में 2 बूंद मिलाकर, अगर आपको बहुत ज्यादा छींके आ रहा है तो आधे घंटे बाद बाद पीजिए, और अगर आपको थोड़ा कम छींके आ रहा है तो 1 घंटे 2 घंटे बाद बाद पीजिए। और अगर गोली में लेना है आपको तो 30 नंबर गोली में 1 ग्राम दुकान से ले लीजिए आर्सेनिकम एल्बम 6। उसका 4 गोली आधे घंटे बाद बाद आप खाइए तो छींक से आपको राहत मिल जाएगा। आते हैं दूसरे स्तर पर। जब सर्दी थोड़ा घना हो जाता है, सर में दर्द करता है और सर भारी भारी सा महसूस होता है, तब आप एक ही मेडिसिन लीजिए, बायोकेमिक मेडिसिन। मैं दिखा देता हूं, एसबीएल कंपनी का लीजिए। इतना बड़ा बोतल लेने की जरूरत नहीं है आपको। 1 आउंस शीशी में वो पाया जाता है। कैलीसल्फ 6X, जरूर एसबीएल कंपनी का लेंगे आप, क्योंकि अगर कोई दूसरा कंपनी का लेंगे तो उससे ज्यादा सुविधा नहीं पाएंगे। अब आते हैं थर्ड स्तर पर। जब लंग कंजेशन हो जाता है, सीने से घर घर शाई शाई ये आवाज आता है और खांसी बहुत ज्यादा होता है, और खांसने के बाद भी म्यूकस अच्छे से नहीं निकलता है, उस समय ये 2 ही मेडिसिन से आप राहत पा सकते हैं। एक तो एमराई चौधरी कंपनी का ग्रिंडेलिया रोबस्टा मादर, एमराई चौधरी का। अगर आप देख नहीं पा रहे हैं तो मैं फिर बोल रहा हूं, एमराई चौधरी कंपनी का ग्रिंडेलिया रोबस्टा मादर। और दूसरी बात, लॉर्ड हैनीमैन होम्यो फार्मेसी का ब्रोंकोनिल कॉफ सिरप। अब कहते हैं कि ये दोनों मेडिसिन आप लेंगे कैसे। ग्रिंडेलिया रोबस्टा मादर आप आधे कप पानी में 20 बूंद मिलाकर दिन में 3 बार पीजिए, और ब्रोंकोनिल कॉफ सिरप जो लॉर्ड हैनीमैन होम्यो फार्मेसी का है, वो 2 डाला या 2 चम्मच दिन में 3 बार पीजिए, तो इससे आपको राहत मिल जाएगा। इस दोनों मेडिसिन के साथ अगर आपके सर्दी का कलर ग्रीनिश या येलोइश कलर का होता है तो उसके साथ और एक मेडिसिन ले लीजिए, वो है पाल्सेटिला 30। आधे कप पानी में 2 बूंद मिलाकर दिन में 3 बार पीजिए, या फिर अगर गोली में लेना चाहते हैं तो 30 नंबर ग्लोविल में 1 ग्राम ले लीजिए। 4 गोली दिन में 3 बार आप खाइए तो सर्दी खांसी के इस बीमारी से आप राहत पा सकते हैं। अगर मेरा ये वीडियो देख के आपको थोड़ा भी सुविधा मिले तो जरूर सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा। नमस्कार।